जैसा कि आप लोगों ने पिछले पार्ट में देखा, जब कंपनी में सभी लोगों का मूड खराब होता है, तभी मैं इन लोगों का और मूड खराब करने चली आती हूँ। तू पागल है क्या? यहाँ पहले से ही सबकी बैंड बजी पड़ी है और ऊपर से तू चाय चाय कर रही है। किसी भी काम को करने के लिए दिमाग फ्रेश होना चाहिए, वरना दिमाग के साथ साथ काम भी उलझ जाता है। अच्छा, तो अब 2 कौड़ी की लड़की हमें बताएगी काम किस तरीके करना है। अरे सोफिया चुप हो जा, वरना आज तेरी नौकरी गई। चलो ठीक है, अगर तुमने इस प्रोजेक्ट को सही कर दिया तो मैं मान जाऊंगी कि तुम जीनियस हो। इसके बाद मैं जोया का घमंड तोड़ने के लिए इस प्रोजेक्ट को अच्छे से सभी लोगों को समझाती हूँ और मेरा बनाया हुआ प्रोजेक्ट सबको बहुत पसंद आता है। मैं तुझे बाद में देख लूंगी कि तू कितने पानी में है। मैडम, आपकी वजह से ये प्रोजेक्ट सही हुआ है। मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। और आज जब मैं अपने नए बॉयफ्रेंड से मिलने आती हूँ तो तुझे क्या लगा मैं तुझसे प्यार करूंगा? 2 कौड़ी की लड़की। तभी सैम मुझे धक्का दे देता है। नेक्स्ट पार्ट के लिए सब्सक्राइब करके कमेंट में लाल दिल भेज दीजिए प्लीज।